बड़ी खबर मिल रही है। मध्य प्रदेश छिंदवाड़ा में एक और मासूम की मौत हो गई। छिंदवाड़ा में मौत का आंकड़ा बढ़कर 10 पहुंच गया है। किडनी फेल होने की वजह से मासूम योगिता की जान चली गई। एक हफ्ते से नागपुर में बच्ची का इलाज चल रहा था। ये बड़ी जानकारी मिल रही है। सबसे बड़ा सवाल यही है कि इन मौतों का आखिर जिम्मेदार कौन है, क्योंकि इस कफ सिरप को पीने के बाद ही मासूमों की तबीयत में अचानक से ये हलचल देखने को मिली। उनकी तबीयत खराब हुई, लगातार इलाज चला, लेकिन अब एक और जो मौत है उसकी खबर यहां पर मिल रही है। सैंपल से सिरप पर कई खुलासे हुए हैं, कई सवाल खड़े हो रहे हैं। मध्य प्रदेश में जांच पड़ताल भी की जा रही है और प्रदेश के फूड एंड ड्रग कंट्रोलर ने सभी दोषियों पर कार्रवाई की भी बात कही है। हमारे साथ दिनेश कुमार मौर्य जो कि फूड एंड ड्रग कंट्रोलर हैं प्रदेश के, मौजूद हैं। सर, अब क्या एक्शन लिया गया है? ये चूँकि तमिलनाडु की मैन्युफैक्चरिंग है इस सिरप की, और ये जैसे ही रिपोर्ट आई हमने इसको तुरंत सारे प्रदेश में बैन कर दिया है। जहाँ जहाँ इसके सप्लाई होने की संभावना मिल रही है वहाँ हमारी टीमें छापा डाल रही हैं और इसको सीज कर रही हैं।